हूँ आर्यन पुहान। स्वागत करता हूँ आप सब लोग का एक और नए व्लॉग में। आज का दिन बड़ा ही अच्छा होने वाला है। अभी दोपहर के 3 बज रहे हैं। दिन तो अभी ख़त्म हो ही चुका है, अभी शाम की बारी है और हम अभी चल रहे हैं ट्रिप पे। सडन प्लान हुआ, प्लानिंग नहीं था। और ये जो हमारा नया फॉर्च्यूनर है उस पर ये पहला ट्रिप होने वाला है। और ब्लॉग में बहुत से नए लोग होंगे, सभी नए लोग होंगे ब्लॉग के लिए। मेरे लिए पुराने हैं लेकिन आप सबके लिए नए लोग होंगे। और मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, उसका आज बर्थडे भी है। उसी के पार्टी के लिए हम अब ट्रिप पे जा रहे हैं। ये ब्लॉग में कभी नहीं आया, वो फर्स्ट टाइम आ रहा है। सो मैं मिलूँगा आपको सीधा गाड़ी में। सो बने रहिए मेरे साथ, मैं लेके चलूँगा आपको बहुत से लोकेशन पे। घूमेंगे फिरेंगे, नाचेंगे गाएंगे, ऐश करेंगे और क्या। अपनी गाड़ी चल चुकी है। प्लान था 5 बजे निकलने का, बट करते करते 6:15 बज रहे हैं अभी। एक्चुअली गलती उनकी है, वो लोग लेट किए हैं, हम नहीं। हम तो भाई यहाँ से वो लोग जब तक नहीं आएंगे तो हम कैसे जाएंगे। सो अभी हम चल रहे हैं फिलहाल अपनी नई फॉर्च्यूनर के साथ। ये फर्स्ट ट्रिप होने वाला है। सो गाइज हम आके पहुंच चुके हैं अपने मीटअप के डेस्टिनेशन पर। यहीं पर हम मिलने वाले हैं, लेकिन वो अभी तक आए नहीं है। कोई बात नहीं, चलिए थोड़ी सी यहाँ पे वेट करते हैं, उनका वेट करते हैं, फिर उनका आने का वेट कर। गुड मॉर्निंग गाइस। ब्लॉग आज बहुत लेट स्टार्ट हो रहा है क्योंकि सुबह के 10:30 बज रहे हैं। कल हम रात को इतना थक गए थे कि सीधा सो ही गए और कुछ हुआ ही नहीं है। तो अभी फ़िलहाल हम ब्लॉग अभी स्टार्ट हो रहा है। हम अभी मेरे दोस्त है मनीष दास, उसके फार्म हाउस पे है। ये अपनी गाड़ी और ये उसकी गाड़ी, वो इनोवा लेके आया था, अपनी फॉर्च्यूनर। पहला ट्रिप अभी हम जा रहे हैं सुंदर से लोकेशन पे। मैं दिखाता हूँ मनीष दास को, चलिए। पूरा गांव की तरह फीलिंग आएगा आपको। यहाँ पे फुल फार्म हाउस है उसका, बहुत बड़ा फार्म हाउस है। माइंस बिलेटेड हैप्पी बर्थडे। थैंक यू। सो गाइज हम आके पहुंच चुके हैं अपने लोकेशन पे। गाड़ी पूरा फंस चुकी है ऑफ रोड पे। ख़तरनाक ऑफ रोडिंग हुआ है मेरे लाइफ का अभी तक।
गाइस आप देख सकते हैं कितना सुंदर सा लोकेशन है। हम लोग हाफ स्लीव शर्ट और हाफ पैंट में आए हैं सभी। ये भद्रक का सारिसुआ वाटरफॉल बहुत सुंदर है, देख सकते हैं। अच्छी बात यह है कि गाड़ी अंदर तक ला सकते हैं, यहाँ पे कोई पाबंदी नहीं है और सिर्फ ओनली बारिश के महीने में ही आइए, क्योंकि ये मैनमेड वाटरफॉल है, नेचुरल नहीं है। तो बारिश के मौसम में ही पानी होता है, तो बारिश के मौसम में ही आइए। हमें भीड़ भी नहीं है, देखिए कोई नहीं है सिवाय हम हमारे। तो मैं आपको रिकमेंड यही करूँगा कि आप बारिश के मौसम में आइए ताकि आप अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। अब आप देखेंगे हम कैसे एंजॉय करते हैं। टाइम है इस खूबसूरत से प्लेस को बाय बोलने का। अब मैं मिलूँगा आपको सीधा फार्म हाउस में। यहाँ पे सजेशन ये है कि छोटी कारें मत लाएं, बड़ी कारें लाएं, क्योंकि जो ऑफ रोड हुआ है वो छोटी कार में नहीं हो सकता, 4x4 ही चाहिए। अब मैं मिलूँगा सीधा फार्म हाउस में, चलिए चलते हैं। Another perfect night when all you ever did was treat me right. You love and everything that I needed. I know it won't be easy, but darling, please believe me when I say I've changed. How can I lose it now? Oh, oh, the sirens are way too loud. Yeah, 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 'cause I won't be okay without you every day. Don't run away, baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love away. गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू द नेक्स्ट डे। हम अभी है उसी के फार्म हाउस में। मैं आपको जल्दी से एक टूर दे देता हूँ। बहुत ही सुंदर है, बहुत बड़ा है, बट थोड़ा सा जंगल टाइप का है, लेकिन बहुत ही सुंदर प्रॉपर्टी है ये। जो टिपिकल गांव होता है ना, वैसा जैसा सराउंडिंग यहाँ पे है, आप देख सकते हैं। ये उसका घर है। मैं आपको पहले अपना गाड़ी दिखाता हूँ, गाड़ी का हालत। ऑफ रोड गोल्स, जय जगन्नाथ। वो गाड़ी ज़्यादा हुआ नहीं, क्योंकि हम उसको लेके नहीं गए थे, ये भी यही गया था कल। बस मैं आपको जल्दी से एक होम टूर दे देता हूँ उसका। दिस इज़ द एंट्रेंस। ये एंट्रेंस है। इग्नोर द साउंड, दिस इज द सेटिंग एरिया। ये एक रूम है, फिर ये अंदर जाने है। ये एक और रूम है, देख सकते हैं आप। हाय, ये एक और रूम है। दिस इज वन मोर रूम। आयो, रखो किचन ना, दिस इज किचन। मोबाइल, दिस इज अ बाथिंग एरिया, जो कि ओपन में ही, देखिए इसके पूरा ओपन है, पूरा फुल गांव की तरह, जो कि मज़ा आता है। ये ट्यूबवेल है, हमने इस पर नहाया था, इसके साथ इसी में ही नहाए थे हम। हम यहाँ पे आते हैं, you get 2 more rooms, 1 more here, and this is our room.
ओनर, मीट द ओनर से हाय। होम पात्रो हाय। विवेक मुदुली हाय। चलिए फिर टाइम है कि इस खूबसूरत से प्लेस को बाय बोलने का। 2 दिन से हम यहीं पे रुके थे, बहुत मज़ा आया अपने दोस्तों के साथ। लगभग मैं 2 साल बाद मिला उन सब से। सो बहुत ही बड़ा 40 एकड़ में फैला हुआ ज़मीन है, बट सब डेवलप्ड नहीं है, थोड़ा सा बस घर भर बना रखे हैं, लेकिन बहुत सुंदर जगह है। सो फ़िलहाल चलते हैं, अभी तो हम निकलने वाले ब्रेकफास्ट करके। इस ब्लॉग के लिए बस इतना ही रखते हैं। मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट ब्लॉग या फिर वीडियो में। टिल देन सायोनारा, जय जगन्नाथ। Tonight, so let me chase you into the moon.